हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक बम। केस अगर आप भी यूज़ करते हैं Vivo Y400 का फ़ोन तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूज़फुल होने वाले फाइनली इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। अगर आपके फ़ोन में कोई भी साउंड या वॉल्यूम प्रॉब्लम है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सही करना है। उसके लिए गाइस सबसे पहला काम फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। यहाँ पे आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके स्क्रीन पे शो होता है। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे ऊपर सर्च बार मिलेगा जहाँ पे आप क्लिक करके कुछ भी सर्च कर सकते हो। आपको ऊपर सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है मोनो या मो या नो। मोनो लिख के सर्च करेंगे, मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन मिल जाएगा। मोनो ऑडियो पे क्लिक करेंगे। मोनो ऑडियो पे क्लिक करने के बाद मोनो ऑडियो का ऑप्शन बंद होगा, इसको ऑन करेंगे। इसके बाद जो ये ऑडियो बैलेंस का ऑप्शन, इसको लेफ्ट साइड राइट साइड कोई म्यूजिक चला लीजिए और देखिए आपके फ़ोन में बेटर साउंड कहाँ पे मिल रहा है, लेफ्ट साइड राइट साइड या सेंटर में। जहाँ पे आपको बेटर साउंड मिले वहीं पे करके इसको छोड़ दीजिए, आपकी साउंड प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी दोस्तों। अभी आप ट्राई कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पे बैक आना है, बैक आने पे एक ऑप्शन आपको मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके स्क्रीन पे मिलता है। नीचे आने पे ऑडियो बूस्टर नाम से ऑप्शन मिलता है। जब ये आपके फ़ोन में बंद होता है तो आपके फ़ोन में 100% सिर्फ वॉल्यूम होता है, लेकिन ऑडियो बूस्टर को ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन में 150% वॉल्यूम हो जाता है। आप देख सकते हो, तो इस तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।